बसमिल्ल अर्रहरा सजनत मित्रों मैं हूँ अरशद यासिन और आप देख रहे हैं रिडार सजनत मित्रों समरी पर दस्तखत करने की बात हमने कल सुबह नौ बजे कर दी थी आपको याद होगा ये ब्रेकिंग हमने दी आज हम उसका फॉलअप देंगे कि इस समरी पर दस्तखत होने से दो बड़े ग्रुप आमने सामने आ गए क्यों कैसे और साथ साथ हम बात करेंगे कि इमरान ख़ान की आखिरी वार्निंग से अहम मुलाकात की तैयारियां शुरू कौन सी मुलाकात किस किस की मुलाकात ये भी आपके सामने रखते हैं और साथ साथ वज़ी अजम शहबाज शरीफ की सियासी साख खतरे में क्यों पर गई ये भी आपके सामने रखते हैं मरियम क्या चाहती है और नवाज शरीफ ने कल मुस्लिम लीग नून के वर्करों को क्या पैगाम दिया ये तमाम मामला मैं आपके सामने तफसील के साथ रखता हूँ सचिन होती मित्रो सबसे पहले आपको याद होगा कि हम कल सुबह दस बजे नौ और दस के दरम्यान हमने जो भी लॉक किया उसमें मैंने ब्रेकिंग की कि वज़ी आजम जो हैं शहबाज शीफ अपने तौर पर काम वाम कर रहे हैं लेकिन परवेज लाई ने वज़ी अल पंजाब ने समरी पर दस्खत करके इमरान ख़ान के हवाले कर दिया अब उस पर किसी ने यकीन किया किसी ने क्योंकि नहीं किया लेकिन जैसे ही दोपहर के बाद एक बड़े टी वी चैनल ने इसको ब्रेक किया तो फिर सारी रात जना आप टेलीविज़न पर प्रोग्राम होते रहे और अब तक ये मामला चल रहे हैं अब फिर मैं इसमें एक ब्रेकिंग ये देने जा रहा हूँ सज्जनों मित्रों कि इस दस्खतुसुदा समरी ने मुस्लिम लीग नून में दो बड़े ग्रुपों के दरमियान आमने सामने मतलब लड़ाई सियासी लड़ाई शुरू हो गई है शहबाज शरीफ ग्रुप और मरीम नवाज ग्रुप इस समरी पर दस खत के बाद आमने सामने आ गए अब सज्जनों रहे तो मित्रों मरीम नवाज ये चाहती है भले कुछ भी हो जाए इमरान खान की ऑफर पर मुजाकरत करने हैं ना ही मीटिंग करनी है असम्बलियाँ तहलील होने से बचती हैं नहीं बचती कुछ भी हो वफाकी हुकूमत को ख़त्म हमने नहीं करना और अपने वक्त पर ही मुकर्र वक्त पर ही इलेक्शन होंगे ये मरियम ग्रुप कहता है और शबाज शरीफ ग्रुप ये कहता है कि जनाब हालात का तकाजा ये है कि हम इमरान खां हाँ की आफर पर संजीदगी से न सिर्फ गौर करें मरे मिल बैठ कर कोई बीच में दरमिया रास्ता निकाल लें ताकि मुल्क के हालात इस बात की इजाज़त नहीं देते कि हम तसादम की तरफ जाए मामला को सुलझा लेना चाहिए इस हवाले से ये दो ग्रुप आमने सामने हैं और कल मरीम ने भी एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने जो ये कहा कि मुकर वक्त पर यह इंतबात होंगे और उनकी तर्जमान जो हैं स्पेशली उनकी जो स्पोक्स पर्सन उन्हीं की ज़ाती तौर पर मरीम औरंगज़ेब ने भी जो तारीख दी वो भी आप सामने है और मज़ाक जिस तरह बनाया गया जिस तरह लोग कहते हैं वो भी आपके इलमे सचिन मित्रो कल मुस्लिम लीग नून का एक अहम मशावरती इजलास हुआ जिसमें तमाम सीनियर मुस्लिम लीगी मौजूद थे वो कहते हैं कि उसमें नवाज़ शरीफ को भी वीडियो लिंक के ज़रिए लिया गया और उन्होंने अपने सीनियर मुस्लिम लीगी जो रहनम हैं उनको एक अहम पैगाम भी दिया और अहम मश्रे भी दिए लेकिन जो मैं आपके सामने बात रखने जा रहा हूँ वो ये है मेरा मेरा रिडार ये कहता है कि नवाज शरीफ ने दो टोक अल्फाज में कह दिया कि परवेज अलाई से किसी किस्म की डील नहीं होगी भले इसम्बली बचती है या नहीं बचती और साथ साथ सजनोते मित्रों नवाज शरीफ ने भी ये जरूर कहा कि अगर हो सके तो चौधरी शुजात के साथ मुशावरत की जाए ये पैगाम मियां नवाज शरीफ ने अपने मुस्लिम लीगी अरकान को दिया सचिनत मित्रो फिर फौरी तौर पर मुस्लिम लीग नून ने एक वफद बनाया है जो आज किसी भी वक्त चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात करेगा एजेंडा क्या होगा सचिनत मित्रों मैंने अपने एक वीलॉग में कहा था कि मुस्लिम लीग नून के पास कुछ नहीं है असम्बलियाँ रोक सकती है तहलील होने से ना ही अदम अतमाद ला सकती है गवर्नर राज भी नहीं लगा सकती कुछ नहीं है सवाए एक कार्ड, चौधरी शुजात कार्ड उसमें भी बहुत सारे मामल हैं लेकिन उस पर अगर आसफ़ जरदारी जैसा जहीन आदमी कहते हैं जोर जो तोड़ का मास्टर है अगर वो बीच में अपना इनपुट डाले तो मुमकिन है चौधरी शुजात कार्ड काम दिखा जाए यही वजह है कि नवाज शरीफ ने जहाँ परवेज लाई से डील ना करने की बात थी, वहाँ यह पैगाम भी दिया कि जो इशुजात से रबता किया जाए उनसे मुशावरत की जाए सचिन तो मित्रों अब इसका बैकग्राउंड में अगर आपको बताऊँ कि ये दो ग्रुप सामने क्यों आ गए हैं कि जब इमरान ने ये ऑफ़र कर दी कि मिल बैठ के मामला तय कर लें और आखिरी वार्निंग दी कि मैं आखिरी वार्निंग दे रहा हूँ असम्बलियाँ तहलील वरना मजाक यानी बैठ कर के तारीख दे, खत्मी इलेक्शन की तारीख दे, असम्बलियाँ नहीं तोड़ी जाएंगी अगर तारीख नहीं मिलती तो इसम्बलियाँ तहलील होंगी और कर दी जाएंगी ये आखिरी वार्डिंग है इस पर यकीन वफाक के अंदर हलचल है चौदह जमातें जो, जो हैं वो अपने मौलाना रहमान का रोना पीटना और धमकियाँ सुन लेंगी बेचारी ख़वात पर उसका बस चलाए उस पर चला दिया उन्होंने और इसी तरह आसफ़ जरदारी भी कल परेशान नज़र आए प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की उन्होंने मीडिया से बात की और उन्होंने जो कुछ कहा वो आपके सामने तमाम चौदह के चौदह जमातें हैं हुकूमत में भी हैंकूमत के मज़े ले रही हैं उनकी औलादें रोज़ाना किसी न किसी दौरे पर हैं खुश हैं मज़े लूट रही हैं लेकिन उनके बुजुर्ग जो हैं का वो उनके चेहरों पर आप देख लीजिए हवाइया हो हुई हैं परेशान हैं होगा तो क्या होगा करें तो क्या करें अब ये सारे मामला में सज मित्रो अब आसफ़ जरदारी ने भी ख़बरदार कर दिया है नवाज शरीफ से भी बात हुई और खसूस तौर पर शहबाज शरीफ शेव को उन्होंने कह दिया है कि अगर इसम्बलियाँ तहलील होने से ना रोका गया तो खेल ख़त्म टाइम टाइम फिश ये ख़बरदार कर दिया आसफ़ जरदारी ने अब आसफ़ जरदारी की अहमियत का एक बार फिर जो है पलड़ा भारी हो गया और सुना है कि नून लेग वालों ने कहा है कि जनाब आप हमारा साथ दें पंजाब में आए बैठें लाहौर में आए तख्ते लाहौर का फ़ैसला करें और किसी न किसी तरह जान छुड़ाए अब जरदारी क्या करता है आता है नहीं आता क्योंकि उसके तो अपने साथ में से तीन बंदे गायब हो गए हैं <laughs> जी तो करेंगे तो क्या करेंगे और इस पर मैं अगले व्लॉग में आपको बताऊंगा कि पंजाब में हो क्या रहा है उन्हें जा क्या रहा है लेकिन आज मैं आपके सामने यही रखूँगा कि शबाज शरीफ को की साख खतरे में कैसे है सजनोते मित्रों ये मैं आपको ब्रेकिंग दे रहा हूँ ये जिस तरह मैं कहा करता था कि मरियम अपने चाचा जी को पसंद नहीं करती सियासी तौर पर वो नहीं चाहती हंगामी तौर पे एमरजेंसी तौर पर इस्टेबलिशमेंट से सलाह करनी ये करना वो करना वज़ी अजम तो बना दिया गया लेकिन आपको याद है ना नवाज शेफ कहता था कि जी नहीं हमने नहीं माना हमने को मत लेनी नहीं है कुछ भी नहीं है लेकिन एन आर ओ का जब उनको बताया गया कि जनाब आपकी नहलियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी मरियम की भी नहली ख़म हमारे भी मुकदमत ख़त्म तो वो मान गए लेकिन उनको ये अंदाज़ा नहीं था कि हुकूमत में जो हमने पैंतीस छत्तीस साल हुकूमत में रह करके अपनी साख बनाई थी वो तीन ये सात महीनों की हुकूमत से ज़मीन बोस हो जाएगी दफन हो जाएगी ये उनको अंदाज़ा नहीं था जब अंदाजा हुआ है तो अब वो सोच बचार में है कि अब किस तरह मामला को आगे लेकर कर जाए अब आखिरी हल आखिरी हल आपको याद होगा ये माजी है शरीफ बरदरान का जब जब कभी मुश्किल वक्त में आते हैं तो अपनों ही की कुर्बानी देते हैं डॉन लीग का मामला आपको याद होगा और बहुत सारे मामला परवेज रशीद की कुर्बानी दी तारक फातमी की कुर्बानी दी बहुत सारे लोगों की कुर्बानी जब ये फंसते हैं कुर्बानी देते हैं शोदाबाजी करते हैं लेकिन अब लोग बेवकूफ़ नहीं बनने चाहते अब क्या होने जा रहा है सजनौती मित्रों अब मैंने जिस तरह एक महीना पहले आपसे कहा था कि मरीम नवाज को मुस्लिम लीग नून की क्यादत सौंपने का फैसला कर लिया गया है मुझे जैसे ही ये हालात बेहतर होते हैं उनको पाक पाकिस्तान मुस्लिम लीग उनका सदर बना दिया जाएगा शुबाज शरीफ को फारे ये मैं आपको इतला दे चुका हूँ अब होने क्या जा रहा है ये तासर दिया जाएगा जिस तरह मुफ्ता इस्माइल के मामले में इन्होंने गेम खेली थी सख्त तरीन फैसले उससे करवाए और बहुत सारे ऐसे फ़ैसले भी करवाए जो ये आसानी से लोगों को रिलीफ दे सकते थे नहीं दिए ताकि सख्त फैसले करवाए जाएँ बाद में इस आग डार को ला करके ये तासर दिया जाए कि जनाब मुफ्ता इसमाइलिन नलायक था उसने अवाम को रिलीफ़ नहीं दिया अब यह तजर्बाकार आ गया अब दूध और शहद की नहरें बहेंगी और लोग बल्ले बल्ले कर उठेंगे वही मनसूबा एक बार फिर मरीम के लिए अपनाने का फ़ैसला किया गया है सजरत मित्रों अब मरीम नवास अब शबाज शरीफ जब तसादम की तरफ जाएगा इस्टेब्लिशमेंट भी इसको पसंद नहीं करेगी क्योंकि मेरे जरा ये कहते हैं कि भाजवा के जाने के बाद हकीकी मायनों में फ़ौज ने भी ये फैसला कर लिया है कि अब मुदाखलत नहीं होगी सियासतदान अपने फैसले खुद करें अब जब खुद करेंगे तो फिर अपने पाँव पे तो खुद खड़ा होना होगा अब यह सारे मामला में जब तसादम की बात होगी असम्बलियाँ नहीं टूटेंगी और सुबह दो समियाँ तहलील हो जाएंगी कानूनी और आयनी तौर पर छियासठ से सत्तर फीसद लोग जो है रिज़ाइन कर चुके होंगे तो फिर चालीस फ़ीसद जो है वो पार्लियामेंट के अंदर मौजूद उनकी हैसियत क्या रह जाएगी टाइटा फिश हो गया ना मामला सादम की तरफ चला गया अब उसमें जो साख खराब होगी वो होगी वज़ी अजम की महंगाई आपके लम ही है मीशत की तबाही डिफाल्ट होने का ख़तरा और ये सारे मामला और खूसी तौर पर सियासी मामलों को ना संभालने का भी इल्ज़ाम और ये सारी नाकामियों का मलबा शहबाज शरीफ पर बतौर वज़ी अजम उस पर डाल देने का पैगाम प्रोग्राम बन गया है अब मरीम को जैसे ही मुस्लिम लीग नून की सदारत मिलेगी ये सारा मलबा इस हुकूमत पर सात महीने की हुकूमत और खूसी तौर पर शबाशी पर डाल कर ये तासर दिया जाएगा ये न निकले इन्होंने मरवा दिया हम करेंगे हम नए सिरे से हम ही होगा वो होगा एक हीरो बनाने की कोशिश की जाएगी लेकिन जिस तरह इस आग डाल बुरी तरह फ्लाप हुआ सचिन तो मित्रों उसी तरह मुझे लगता है मौजूदा हालात को देखते हुए आवाम की ताकत आवाम के हाथ की नमज़ को देखते हुए मुझे अंदाजा होता है कब इस तरह की कोई शोबाबाजी आवाम कबूल करने को तैयार नहीं होंगे लेकिन ये वक्त बताएगा क्या होगा क्या नहीं होगा फिलहाल तो आज तक के लिए यही है कि समरी पर दस्खत ने सब के जो है चेहरों पर हवाइयाँ उड़ा दी हैं अब कुछ ना कुछ तो होगा लेकिन मैं जो पहले से कह रहा हूँ कि इंतबात होंगे और वही मार्च और मई के दरमियान होंगे सजन मित्रों अपना बहुत ख्याल रखिएगा पाकिस्तान जिंदाबाद